मैं अच्छा हूँ, जोर जोर से चिल्लाने से कोई अच्छा नहीं बन जाता है। और स्वामी है चाइनीज का ब्रांड, ये हर किसी को बोलने का कोई जरूरत नहीं पड़ता है। तो फ्रेंड्स, मैं हूँ मधुमय चौधरी और आज आप लोगों के लिए लेके आया हूँ वाईऑन का अनबॉक्सिंग। मैंने अमेजोन से ये पार्सल मंगाया था सिर्फ आप लोगों के अनबॉक्सिंग दिखाने के लिए। तो फर्स्ट सेल में ही मैंने ऑर्डर प्लेस किया था, तो आ गया है कल और मैं आज आप लोगों के लिए अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। तो अभी पैकिंग को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं पैकिंग के अंदर क्या क्या चीज़ है। तो अभी ओपन कर लिया है और ये देखिए बिल है 8998 रुपीज़ का प्राइस लगा है मेरे को। और ये है फ़ोन रेड कलर का, ऊपर रेड है, पीछे है वाइट में फीचर्स लिखा हुआ है। तो चलिए अभी ओपन कर लेते हैं और पैकिंग को भी काट लेते हैं। तो काट लिया मैंने पैकिंग का। ये फ़ोन मिलता है डुअल सिम स्टैंड बाय, क्वाडकॉम स्नैपड्रैगन 435 का ऑक्टा कोर मिलता है, फिंगरप्रिंट मिलता है और फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल का, जो फ़ोन का खासियत है। 13 मेगापिक्सल रियर कैमरा है, 5.5 डिस्प्ले है, एंड्रॉयड वर्जन है 7.1.2 का। तो चलिए अभी फ़ोन को बॉक्स को ओपन करके देखते हैं लुक कैसा है। ये देखिए फ़ोन गोल्ड कलर में, बहुत ही देखने में तो खैर अच्छा ही है। और ऊपर दिया हुआ है 16 मेगापिक्सल का कैमरा, साइड में वॉल्यूम की पावर बटन, पीछे फिंगरप्रिंट और कैमरा, ये साइड में सिम रिजेक्टेड टूल, ऊपर दिया हुआ है 3.5 mm इंफ्रारेड सेंसर जो रिमोट का काम करता है। तो अभी देखते हैं पैकिंग में और क्या क्या चीज़ है। ये है वारंटी कार्ड और ये है डाटा केबल, सिम रिजेक्टेड पिन एंड चार्जर। अभी देखते हैं कितना वोल्ट का है और क्या क्या चीज़ लिखा हुआ है। तो यह है स्वामी का लोगो, यहाँ पे लिखा हुआ है, ब्रांडिंग लोगो भी है। और 5 वोल्ट का ये चार्जर है, तो फास्ट चार्जर नहीं है, तो खैर 5 वोल्ट का है तो अच्छा चार्ज होगा। और बैटरी भी है कम, अभी 3080 बैटरी मिलता है रेडमी की, जहाँ से कुछ कम मिल जाता है। ये देखिए सिम रिजेक्टेड टूल को अभी निकला है मैंने। यहाँ पे आप इस फ़ोन में आप 3 स्लॉट मिल जाता है, 2 सिम और एक एसडी कार्ड भी लगा सकते हैं। तो अभी लगा देते हैं और फ़ोन को कर लेते हैं ओपन। अगर आप ये फ़ोन को परचेस करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप परचेस कर सकते हैं। ये देखिए मेटलक बॉडी है, बॉडी बहुत ही अच्छा है और फ़ोन भी बहुत स्लिम है। रेडमी की से अगर कंपेयर करें तो अच्छा फ़ोन ही मिलेगा आप लोगों को। तो फ्रेंड्स अभी देखते हैं फ़ोन को ओपन करके, अभी सेटअप कर लेते हैं फ़ोन को। हो गया सेटअप, चलिए हो गया है ओपन। और अभी देखते हैं सेटिंग में वर्जन क्या क्या है एंड्रॉयड का। ये देखिए लुक तो बहुत अच्छा है अबाउट फ़ोन में। और चले जाते हैं सेट। ये देखिए फ़ोन का एंड्रॉयड वर्जन है 7.1.2, क्वाडकॉम स्नैपड्रैगन 435 ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, 3 GB का रैम है, 32 GB का इंटरनल स्पेस के तरफ से ये फ़ोन मिल जाता है 9000 में। तो अभी बारी आती है कैमरा की, क्योंकि इस फ़ोन का खासियत ही है कैमरा। रियर कैमरा को देख लेते हैं। ये देखिए रियर कैमरा
कैमरा ये देखिए, ओके। खैर अभी दिखाते हैं फ्रंट कैमरा को। ये देखिए फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का बोलता है। पहले ही मैंने बोला है चाइनीज ब्रांड है। आप भी जानते हैं 16 मेगापिक्सल का क्वालिटी इतना अच्छा होता है या बुरा होता है। क्या मिला है आप लोगों को? तो खैर जो भी अच्छा है, अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हर महीना 2 गिव आते हैं इस चैनल में और आप लोगों को फ़ोन जीतने का मौका मिलता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बाय बाय, थैंक यू।